तो हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है एम्पलीफायर लर्निंग के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। और आज इस वीडियो का मेन जो टॉपिक है वो हम स्ट्रेंजर 4000 में दो बेस और एक टॉप 2 ओम पे लगा के देखेंगे। 1500 वाट का एक एक बेस है और 900 900 450 वाट का इम्प्रो का टॉप का स्पीकर है 15 इंच का। तो वो 450 हो गया 900 वाट, ठीक है 900 वाट। और यहाँ पर 3000 वाट, ठीक है 3900 वाट हो रहा है। और यहाँ पर दे रहा है 2000 वाट, ठीक है 2 ओम पे। अभी इसको कनेक्शन करेंगे, कनेक्शन करने के बाद साउंड टेस्ट सुनेंगे, ठीक है। थोड़ा सा पीक के नीचे साउंड वॉल्यूम था तो उसका साउंड टेस्ट सुनेंगे। साउंड टेस्ट सुनने के बाद आप लोग देखिएगा कि कैसा बजता है। 2 बेस और एक टॉप का कनेक्शन 2000 वाट में। और ओवरलोड है, मतलब ओवरलोड ही बोल सकते हैं क्योंकि 2000 वाट तो ये निकालता है वैसे ही 2 ओम पर। और इसको दिया गया है 3900 वाट। तो अभी 4000 ही समझो क्योंकि एच एफ भी है, 150 वाट का एच एफ है। 4000 ही समझो, 2000 एक्स्ट्रा वाट है, ठीक है। तो देखते हैं दोस्तों कैसा बजता है, आप लोग सुनिएगा। और तो देख सकते हैं इधर ये 2 ओम पर 2000 वाट निकालता है। तो मुझे नहीं लगता कि ये ऐसा कोई कनेक्शन करके चलाया होगा पहले कभी, क्योंकि मैंने यहाँ पर कनेक्शन दिया है। यहाँ पर 2 बेस, ठीक है, ये एक बेस, ये एक बेस और ये एक टॉप। 2 बेस और एक टॉप मैंने यहाँ पर कनेक्शन दिया है। पीछे जाके दिखा देता हूँ दोस्तों, ये रहा, ये हमारा मेन वायर है और ये आया है माइनस में। ये देखो ये कनेक्शन, ये प्लस आ गया टॉप के प्लस में और ये माइनस आ गया। और इधर से प्लस लेके, ये देखो इधर से प्लस लेके मैंने यहाँ डाला है इस वाले बेस में। तो ये चल रहा है, ये चल रहा है और ये चल रहा है टॉप सिर्फ, और मिक्सचर नहीं है, ठीक है। और अब हम यहाँ पे लाइन देने वाले हैं और कुछ देर बाद सबको खोलेंगे, ठीक है। ये नट को खोलेंगे, नट खोलने के बाद स्पीकर विकर फिर से टाइट करेंगे बजाते हुए, ताकि पूजा में कोई प्रॉब्लम ना हो। और ये देखो अब लाइन दे रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर ये रहा स्टेबलाइजर का लाइन आ चुका है। इधर 196 पे चलाते हैं दोस्तों, ज़्यादा वोल्ट नहीं देते हैं इधर। और डायरेक्ट मोबाइल जैक से बजा रहे हैं, यहाँ पर कोई मिक्सचर नहीं है। तो देखते हैं साउंड टेस्ट कैसा है, ऑन करते हैं। चलो ये ऑन हो गया, 4000 गाना लगा। चल जी साउंड उठाते हैं, देखते हैं। तो दोस्तों ये दूसरा फ़ोन से रिकॉर्ड हो रहा है और इधर मेरे को प्रेशर नहीं आ रहा था, सिर्फ ये करने में, सिर्फ मिक्सचर के बगैर चलाने में प्रेशर नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने मिक्सचर भी लगा दिया है। ये देखो स्ट्रेंजर का ही है, ये भी स्ट्रेंजर का मॉडल नंबर मैंने तो पहले वाले वीडियो में दिखाया था, SXR6, ये देखो मॉडल नंबर। और कनेक्शन मैंने लेफ्ट चैनल से देके इधर के चैनल बी में दिया है, ये देखो। और इस साइड से चैनल से सामने लगा है ये। और पीछे का कनेक्शन तो मैंने पहले वीडियो में दिखाया है आपको। और वोल्टेज मैंने थोड़ा बढ़ाया है, 200 वोल्ट पे चल रहा है, 200 वोल्ट पे चल रहा है अभी देखते हैं, साउंड उठा के देखते हैं, कॉपीराइट न मिल जाए। रुक जाओ थोड़ा, इधर से भी साउंड को बढ़ाते हैं दोस्तों।
का प्रेशर गजब आ रहा है दोस्तों अब। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना देर तक ही था, और जो ये वीडियो आखिर तक देखे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि थैंक यू दोस्तों, ये वीडियो पूरा देखने के लिए। और बताइएगा कि कैसा बजा है एक टॉप और 2 बेस का कनेक्शन में, ठीक है। कमेंट में जाके ज़रूर बताइएगा, और कोई क्वेश्चन रहे तो वो भी बताइएगा, ठीक है। किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ फिर भी वो भी आप लोग अगर बता सके, आप लोगों को जिसमें इंटरेस्ट है हम उसमें ही इंटरेस्ट में वही वीडियो बनाएंगे, ठीक है। और बहुत सारा टॉपिक है जो मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ, लेकिन टाइम के वजह से नहीं बना पा रहा हूँ। तो धीरे धीरे सारे वीडियो आएंगे दोस्तों, सब्सक्राइब करके रखिए, सारे के सारे वीडियो आएंगे। और एक जो गाने का वीडियो था वो दोस्तों आप लोगों ने बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत अच्छा प्यार दिया है। तो मैं सोच रहा हूँ वैसा वीडियो और भी बनाऊँ। तो अगर बनाना चाहता हूँ तो कमेंट में आके ज़रूर बताना, ठीक है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों फिर से वॉचिंग करने के लिए।